अस्सलाम वालेकुम जी। ये आपको मोटर दिखा रहे हैं हम, जो अपना हाफ के जी वाला ग्राइंडर है उसमें लगा रहे हैं। फुल हैवी ड्यूटी मोटर है। अगर हम इसकी पावर की बात करें तो 250 वाट ये पावर लेती है, और इसकी सेफ्टी को मुकम्मल हमने मद्देनज़र रखा हुआ है। ये आप देख सकते हैं कि हमने जनाब मुकम्मल जो है ना इसको कवर करके ज़बरदस्त किस्म की इसकी फिटिंग की हुई है लकड़ी की प्लाई के ऊपर, ताकि किसी किस्म का अर्थ का लीकेज का मसला ना हो। और इसके आरपीएम की बात करें तो ये 8,000 से 12,000 आरपीएम तक ये लेती है।